तो जापानी शब्द सुन के सबसे पहले तुम लोगों के मन में क्या आता है? 5 सेकंड है तुम लोगों के पास, जल्दी से नीचे कमेंट करके बताओ। लड़की, कैटेगरी या फिर तेल? पर नहीं मेरे हवस से भरे रसगुल्लों, अपनी सुई को 12 से हटा के वापस 6 पे रख लो। जय हिंद सभी को। हे भाई लोग, तो यार क्या हालचाल है? तो जापानी शब्द सुनकर कुछ रंगीन मिजाज लौंडों के चेहरे पर ऐसे खुशी आ जाती है जैसे उनकी गर्लफ्रेंड ने दिवाली गिफ्ट के तौर पर अपने छाती से अपना दिल निकाल के उनके सामने रख दिया हो। ले भोसड़ी अपनी गांड में डाल ले। तो आज के इस वीडियो में हम प्यार, मोहब्बत और शर्म के कहने को एक तिजोरी में छुपाकर बात करेंगे कुछ जापानी गेम्स के बारे में। बाकी जापानी गेम्स का मतलब कुछ और मत निकाल लेना तुम लोग, ठीक है? तो भाई लोग जल्दी इस वीडियो लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि बाद में तो आप लोग भूल ही जाते हो कि चैनल भी सब्सक्राइब करना है और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लेना, जिससे मेरे नए अपडेट्स आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नहीं बेंचोद, गेम के नाम पे क्या बकचोदी फैला रहे हैं ये सारा। ऐसे आते हैं तो हमारे स्कूल के टीचर्स हमारी गान का ढोल बजा के चले जाते थे, जितना तेज मारने को ये गेम कहते हैं। चूतिया रंड कहीं के। नहीं पहले ये बताओ, ये क्या बवासीर है? बहन तो छोटे बच्चों की नैपकिन पहन के क्यों घूम रहा है? नहीं बहन, इसको कहते हैं हाथ कुआए लेकिन मुंह ना लगा पाए। और भाई ये अच्छा तरीका होता है यार किसी की गाड़ मारने का। चला पहले बाल्टी में डुबा दो और फिर बोलो गेम खेल रहे थे। अरे हाउ लौंडे से आए मेरा ऐसा गेम। ना ना भाई, गेम के चक्कर में छोटू की मासूम गेंद के साथ मजाक ये कतई बर्दाश्त के बाहर है। ये चीज नहीं सही जाएगी। अफसोस मुकेश बच नहीं सका और वो सिर्फ 24 साल का था। नहीं यार, ये देखकर तो कोई बोल सकता है कि जिस हिसाब से इन्होंने कपड़े पहने उसके हिसाब से 2-4 नाले आज पारी कर जाएंगे। 今宵はどんな展開になるのか注目のレース。栄光を手に入れるのは一体誰なのか。おっと第3コースもうすでに2着。さあいったゴール。第3コース世界新記録で優勝。नहीं भाई, अपनी जाहिलियत का पूरा प्रचार सबूत के साथ करना हो तो इनसे संपर्क करो। और यार मुझे एक चीज समझ में नहीं आती कि जब इनको ये भारी भरकम बकचोदी करके अच्छे वाले इंसान के दिमाग के साथ खेलना ही था, तो शुरुआत में छोटी रंगीन चड्डी और स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहनकर सतरंगी पांडु बनकर क्यों घूम रहे थे? तुम्हारी का बोलना शर्म आना चाहिए। नहीं भाई, इन जैसे शरीर से आत्मा निकाल देने वाले गेम के निर्माता को किसी सस्ते सुलभ से चालक के कमोड में डालकर उसे फ्लश कर देना चाहिए, ताकि अगर ये अगली बार ऐसी बवासीर फैलाएं तो अपने परिवार वालों के साथ अपने घर में फैलाएं, खामखा मानव जीवन के थोड़े ना लगाएं। तो भाई लोग बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं पर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताओ। चैनल नए हो चैनल सब्सक्राइब करके जाना, और अगर मुझसे बातें करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चाहो तो मुझे फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम, फेसबुक, जहां चाहो वहां। चलो मिलते हैं पर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखना। गुड बाय, टेक केयर। थोड़ा कम कलू मैं पर जिद्दी आज कलू, नहीं थी समस्या अब मैं ही सारा हलूं। हारने में अव्वल हूं मैं तभी तो अब सफल हूं। मत करना तुम तकल्लुफ में अब अनस्टॉपेबल हूं। जिंदगी में प्रेशर कम नहीं होगा मेरे भाई, बड़ा सपनों का साइज तो बड़ा प्राइज और सैक्रिफाइस। मत ले तू सबकी राय, कोई नहीं चाहता है भलाई, करता चल लेफ्ट एंड राइट, जस्ट डोंट वेट फॉर परफेक्ट टाइम।